हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है फ्रेंड्स। ये देखिए गेहूं निकल रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये बहुत ज़्यादा उसका भूसा उड़ रहा है। तो मैं इस साइड से जा रहा हूं, तो फिर मैं आपको दिखाता हूं फ्रेंड्स ये देखो यहाँ पे हो रहा है, निकल रही है गेहूं। फ्रेंड्स उस साइड देखिए भूसा निकल रहा है, और इस साइड ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स गेहूँ निकल रहे हैं यहाँ पे। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक सब्सक्राइब शेयर कर देना। बाय फ्रेंड्स।